إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وعن عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا والناس نيام تدخل الجنة بسلام رواه الترمذي تمام قسموں کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم سامعین، عزیز ماں اور بہنوں، اسلام میں دو طرح کے حقوق ہیں، ایک حقوق اللہ اور دوسرے حقوق العباد. حقوق اللہ کا تعلق اللہ کی ذات سے ہے اور حقوق العباد کا تعلق بندوں سے ہے. مکی اور مدنی زندگی کے درمیان ایک بڑا فرق آپ کو یہ ملے گا کہ مکہ کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن مجید کی جو آیات ہے اس میں خصوصی توجہ توحید، آخرت، ان ساری چیزوں کی طرف دلائی گئی، جبکہ مکی زندگی کے بعد کا جو دور مدنی زندگی کا ہے وہاں پر توحید کو تو مقدم رکھا ہی گیا لیکن اس کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کی اہمیت بھی بتائی گئی. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے، حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہلے ایک یہودی عالم تھے، انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ آنے کے بعد لوگوں میں ایک شور مچا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے کر آ گئے ہیں، میں بھی لوگوں کے درمیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے گیا، جانے کے بعد میں نے آپ کے چہرے کو دیکھنے کے بعد سب سے پہلی چیز جو اخذ کی وہ یہ تھی کہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا، انسان کے کردار، اس کے اعمال کے اثرات اس کے چہرے کے پر مرتب ہوتے ہیں اور عرب بہت ذہین ہوتا ہے. اللہ نے ان لوگوں کو ایسی صلاحیت عطا کی جو دنیا میں کسی اور قوم کو نہیں عطا کی گئی. امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید، ان دونوں کے درمیان ظاہری اعتبار سے کافی فرق تھا. حضرت زید یہ کالی رنگت کے تھے اور ان کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی گوری رنگت کے. لوگوں کے درمیان یہ بات عمومی طور کے پر چرچا کا وشے بنی ہوئی تھی. ایک مرتبہ عرب کا ایک قیافہ شناس یہ مدینہ تشریف لایا. مدینہ تشریف لانے کے بعد یہ دونوں باپ بیٹے مسجد نبی کے اندر چادر اوڑے ہوئے سو رہے تھے، ان کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا، صرف پیر باہر نکلا ہوا تھا.
उसने दोनों के पैर को देखते हुए एक ही जुमला कहा, इन हादिल अक़दाम बादुहा मिन बाद, ये दोनों पैर एक दूसरे से इंतहाई करीबी रिश्ता रखते हैं, दोनों एक दूसरे से कुर्बत रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उसका ये जुमला सुना तो इंतहाई खुश हो गए। इतना ज्यादा अल्लाह ने उन लोगों को ज़हानत अता की थी कि सिर्फ पैर को देखने के बाद अंदाजा लगा दिया कि ये दोनों रिश्तेदार हैं, बाप बेटे हैं, जबकि जाहिरी एतबार से रंग रूप और उसके बाद शबाहत को देखने के बाद लोग मुंतशिर ख्याली का शिकार थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत के लिए मदीना से निकले तो निकलने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एड़ियों के निशान एक जगह मौजूद थे, तो पीछा करने वालों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एड़ी के निशान को देखने के बाद सिर्फ एक ही जुमला कहा था, सजीलुल कदमैन, यानी ये जिस आदमी के भी कदमों का निशान है वो अपने अज़्म में, इरादे में, मिशन में इंतहाई पुख्ता है, वो अपने इरादे को पूरा कर रहने वाला है, अपने मिशन को पा लेने वाला है, जबकि उन्होंने सिर्फ आपकी एड़ी के निशान को देखा था। बताइए क्या ये ज़हानत, ये शऊर और इस तरह निशानात को देखने के बाद, ज़ाहिरी चीज़ों को देखने के बाद दुनिया की किसी कौम के अंदर ये इल्म है, जबकि वो उस वक्त इन सारी चीज़ों के बारे में जानते थे। अल्लाह ने इस कौम को इतना ज़हीन बनाया था। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को देखने के बाद क्या कहा, ये किसी झूठे का चेहरा नहीं हो सकता। उसके बाद मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात कही थी, लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के मुंतजिर थे, पूरे मदीना के अंदर आपके आने की चर्चा थी, खबर थी, तो ऐसे में आप आने के बाद सबसे पहले क्या मैसेज देते हैं, क्या पैगाम देते हैं, ये बहुत अहमियत रखता है। चुनांचे ये कहते हैं कि मैं गया और जाने के बाद देखता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या पैगाम दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पैगाम दिया वो यही था, या अय्युहन नास अफशुस्सलाम, लोगों सलाम को आम करो, वअतीमुत्तआम खाना खिलाओ, वसीलुल अरहाम रिश्तेदारियों को जोड़ो, वसल्लू वन्ना सुनिया और उस वक्त नमाज अदा करो, अल्लाह की बंदगी करो जबकि लोग सोए हुए हों। इसका नतीजा क्या होगा इन चार चीज़ों का, तदखुलुल जन्नत बिसलाम, अल्लाह की जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओगे। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना तशरीफ लाने के बाद सबसे पहला पैगाम दिया था और यही इस्लाम का स्लोगन है, नारा है। अगर आप अहमियत दें इसके पर तवज्जो देंगे तो पता लगेगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज को अखीर नंबर के पर बयान किया। तीन चीज़ें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की वो उमूमी तौर पर बंदों से मुतालिक है, यानी इनके आपसी ताल्लुकात, आपसी मामलात, समाजी जिंदगी, इन सारी चीज़ों को तीन अहम पैगाम के अंदर समो दिया गया है। और उसके बाद कहा गया है कि वसल्लु वन्ना सुनिया, कि नमाज उस वक्त अदा करो जबकि लोग सोए हुए हों और उसके नतीजे में अल्लाह की जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओगे। पहली बात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अफशुस्सलाम, सलाम को आम किया जाए। कुर्ब क़यामत एक निशानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की कि सलाम सिर्फ जाने पहचाने लोगों को किया जाएगा, यानी मुसलमान होने की बुनियाद के पर नहीं, जो हमारी पहचान का है, जिससे हमारा तारुफ है, उसी को किया जाएगा, आम मुसलमानों को सलाम नहीं किया जाएगा। और ये उमूमी तौर पर हम देख रहे हैं कि हमारे अपने दरमियान भी सलाम की वो अहमियत नहीं है। तो जब हम अपनों के दरमियान इसको अहमियत नहीं देते हैं तो दूसरों के दरमियान इसकी क्या अहमियत होगी। और सलाम का मतलब ये नहीं है किसी को आप जबान से सलाम कीजिए, बल्कि इसका वसी माना यह है कि जब आप अपनी जबान से पैगाम दे रहे हैं कि तुम पर सलामती हो, अल्लाह की रहमत हो, उसकी बरकतें हो, तो अपने किरदार से भी किसी को इस सलामती के खिलाफ पैगाम ना दे, आपका किरदार भी सलामती के खिलाफ नहीं होना चाहिए। एक आदमी को आप सलाम करें, सलाम करने के बाद जब गुजर जाए आप उसकी चुगलखोरी करें, उसकी बुराइयां बयान करें, उससे उसकी गीबतें करें,
उसके पर इल्जाम लगाए तो आपने कौन सा सलाम का पैगाम दिया है? ये पैगाम नहीं है। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हकीकी मुसलमान की जो पहचान बताई वो यही अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। हकीकत में मुसलमान वो होता है जिसकी जबान और जिसके किरदार दोनों से बकिया तमाम मुसलमान महफूज रहे। अगर हमारी जबान और हमारे किरदार से दूसरे मुसलमान महफूज नहीं है तो समझ लेना चाहिए कि हम हकीकत में इस्लाम को अपनाने वाले नहीं। अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह के सामने एक शख्स का तज़किरा किया गया, तो बड़ा नमाज अदा करने वाला, रोज़ों की पाबंदी करने वाला, सगात और सदकात अदा करने वाला, लेकिन उसका मसला ये था कि उसे अपनी ज़बान के पर काबू नहीं था। गीबतें करना, चुगलियाँ करना, इल्ज़ाम लगाना, ये उसका शेबा था। तो कहा कि ऐसे शख्स के बारे में आप क्या कहते हैं? उन्होंने कहा, बड़ा अफसोस का मकाम है कि वो नेकियां अपने लिए नहीं दूसरों के लिए कर रहा है, यानी उसकी नमाज, उसके रोजे, तमाम तर इबादतें जो वो कर रहा है, ये नेकियां उसे फायदा देने वाली नहीं। नेकियां ये कर रहा है, मेहनत ये कर रहा है, फायदा कोई और उठाने वाला है। जिसके पर उसने इल्जाम लगाए, जिसकी गीबतें की, चुगलियां की, बुराइयां बयान की, ये तमाम लोगों के लिए आम है। मर्द हो, खवातीन हो, सब इस चीज के बारे में गौर करें। हमें अपने घर के बारे में गौर करना है, अपने दोस्ताना माहौल के बारे में गौर करना है, और अपने जमाती मामलात के पर गौर करना है कि कहां हम कितना अपनी जबान से सलामती के पैगाम को आम करने वाले हैं। तो ये मेहनतें, ये इबादतें, कहीं ऐसा ना हो कि ये सारे सवाब कोई और लेकर चला जाए। मेहनत हम कर रहे हैं, मजदूरी किसी और को मिलने वाली है, ये बहुत अफसोस का मकाम है। तो हकीकत में मुसलमान वो है जिसकी जबान और जिसके किरदार से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। ये तो हमारी अपनी समाजी जिंदगी का मामला। अगर इसे हम आगे बढ़ाएं, मौजूदा दौर में मुसलमानाने आलम के लिए बहुत बड़ा फितना जो इख्वानियत, तकफीरियत, इन सारी चीजों से जुड़ा हुआ है, खारजियत से, यानी इस्लाम के नाम के पर शर व फसाद बर्पा करना, इस्लाम के नाम के पर इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश करना, चाहे वो सुसाइड बॉम्बिंग हो, खुदकुशी, खुदकुश हमले होते हैं, या कोई भी ऐसी शक्ल जो पाई जाती है। आज मुसलमानों की मस्जिदें महफूज नहीं, नमाज जुमा अदा करते हुए मुसलमानों को गोलियों से भून दिया जाए, उनकी मस्जिदों के अंदर बम फोड़ दिया जाए, ये अरब के अंदर आपको और देकर ममालिक के अंदर भी मिल रहे हैं। इस बुनियाद के पर, ये इस्लाम की बुनियाद पर ही है, इस्लाम का नाम लेकर ये सब किया जा रहा है। तो हकीकत में ये भी सलामती को आम करने वाले नहीं, बल्कि इस्लाम को बदनाम करने वाले लोग हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जुमला इतना सख्त कहा था बुखारी की रिवायत, खारजियों के बारे में कहा था किलाबुन नार, ये जहन्नम के कुत्ते हैं। एक अरब आलिम बहुत प्यारी बात बयान करते हैं कि आपने मोहल्ले के अंदर कुत्तों को देखा होगा, जैसे ही इन लोगों के इलाके के अलावा कोई दूसरे इलाके का कुत्ता आता है, ये यकजुट होकर उसके खिलाफ भूकना शुरू कर देते हैं। यही मामला इन लोगों का है। इनकी फिक्र, इनके ख्याल और इनके मनहज के खिलाफ अगर कोई शख्स आया, फौरन एकजुट होकर भूकना शुरू कर देंगे। सोशल मीडिया के पर आपको इसकी मिसालें मिलेगी। आप इनके बारे में कहिए, इख्वानियों के बारे में, खारजियों के बारे में, तकफीरियों के बारे में, जिनका टारगेट सिर्फ यह है कि मुसलमान हुकूमतों को काफिर करा दिया जाए, किताब सुन्नत के नाम के पर लोगों को गुमराह किया जाए, जो दलीलें कहीं की है किसी और जगह ले जाकर फिट किया जाए, खास तौर से नौजवानों के दिमाग को इस्लामी हुकूमत मुसलमानों के ताल्लुक से परागंदा करने की कोशिश की जाए, और उसके नतीजे में इन नौजवान नस्लों को इस्लाम की सुरखरुई के बजाय इस्लाम की बर्बादी और मुसलमानों की तबाही के लिए इस्तेमाल किया जाए। लग जाते हैं सोशल मीडिया पर, आप इस तरह के बयान डाल दीजिए, उसके बाद कमेंट से देखिए क्या क्या नहीं कहा जाएगा। कहीं आपको रियाली कुत्ता कहा जाएगा, कहीं आले सऊद का कुत्ता कहा जाएगा, तरह तरह के इल्जाम, तरह तरह की बातें आपको वहां पर मिलेगी। तो ये बहुत खतरनाक फिक्र है। और ये लोग कौन है? इस्लाह के नाम के पर काम करने वाले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी मुनाफिकीन जो थे,
जब इन लोगों को कहा जाता था ला तुसिदु फिल अर्ض, जमीन में फसाद बर्पा ना करो, ये दो रुखी इस्तेमाल करके जबान के पर कुछ होता है, दिल के अंदर कुछ और है, मुसलमानों के दरमियान रहकर कुछ बातें करते हो, कुफार मुशरिकीन के दरमियान जाकर कुछ और बातें। वइदा खलौ इला शयातीनिम कालू इन्ना माकुम, जब भी ये शयातीन से जाकर मुलाकातें करते हैं, उनके साथ इनकी मजलिसें होती है, तो कहते हैं हम तुम्हारे साथ हैं, हम तो मजाक कर रहे थे उन लोगों से। तो इन लोगों को जब ये कहा जाता है कि फसाद बर्पा ना करो, तो ये क्या कहते हैं, नहनु मुस्लिहून, हम इस्लाह करने वाले हैं, हम मुस्लिम हुक्मरानों की इस्लाह कर रहे हैं, हम मुसलमानों के समाज की इस्लाह कर रहे हैं, हम मुसलमानों के अकीदे की मनहज की इस्लाह कर रहे हैं। हालांकि हकीकत वैसी नहीं है। कुरान मजीद ने इन लोगों की ताबीरात कैसे बयान की, वही यकूल तस्मा लिकौलिहिम, ये बातें ऐसी प्यारी करेंगे कि जैसे ही कहना शुरू करेंगे सुनने वाला बहुत गौर से इनकी बातों को सुनेगा, बात करने का अंदाज इतना प्यारा, खतरनाक। कुरान मजीद सूरह बकरा में बयान करता है, वमिनन नासि मन युजिबु क़ौलुहु फिल हयातिद दुनिया, के लोगों में कुछ ऐसे होते हैं, ये खास तौर से एक मुनाफिक के ताल्लुक से नाजिल भी, जिसकी बातें बड़ी प्यारी थी, ऐसी बातें करता कि लोग हैरान हो जाते। कुरान मजीद ने कहा कि उसकी दुनियावी बातें बहुत ही हसीन पुरलुत्फ होती है। क़ौलुहु फिल हयातिद दुनिया वयुशहिदुल्लाहा अला मा फी क़ल्बी, और वो अपने दिल के बारे में अल्लाह को गवाह बनाता है, मेरे दिल किसी के ताल्लुक से कुछ नहीं है, मेरा दिल बहुत साफ है, मैं बड़ा मुखलिस हूँ, आप मुखलिसों को पहचानिए, हम आपके मुखलिस हैं, आपकी इस्लाह करना चाहते हैं, खैरख्वाह हैं। जबकि चीज़ किसी भी मोमिन को बयान करने की ज़रूरत नहीं, आप पूरी ज़िंदगी उड़ाकर देखिए, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला ने, हज़रत उमर फारूक ने, हज़रत अली ने, हज़रत उस्मान गनी, असहाब इकराम ने कभी आपके सामने ये नहीं कहा कि अल्लाह का रसूल हम आपके मुखलिस हैं। उन्होंने किरदार से अपने आप को पेश किया, जबान से नहीं। जिसका किरदार मुखलिसाना होता है उसे अपनी जबान इस्तेमाल करने की जरूरत पेश नहीं आती। और आज यही है, ये कहते हैं कि हम बड़े मुखलिस हैं। कुरान कहता है वयुशहिदुल्लाह अला मा फी क़ल्बी, वो अपने दिल के बारे में अल्लाह को गवाह बनाता है, कसमें खाता है। और कुरान का तबसरा, उसकी सारी हरकत और सकनात एक जाहिर है जिसकी बुनियाद के पर अपने आप को बहुत बेहतर बनाकर पेश करने की कोशिश कर रहा है। और कुरान का तबसरा वहुवा अलद्दुल खिसाम, जबकि वो सख्त किस्मों का झगड़ालू, झगड़ा पैदा करने वाला, चुगलखोरी की बुनियाद के पर फितना बर्पा करने वाला, गीबतों के नाम के पर समाज के अंदर तबाही लाने वाला, और इस्लाह के नाम के पर फसाद बर्पा करने वाला, तो ऐसे किरदार हमें समाज और मुआशरे के अंदर मिलते हैं। ये इस्लाम की उस तालीम के खिलाफ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों के ताल्लुक से, इनका सबसे पहला शख्स जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकसीम के पर एतराज़ किया था, जब आप लोगों के दरमियान माल तकसीम कर रहे थे, अमीर वक्त को इस बात की इजाज़त होती है कि वह अपनी सवाबदीद के पर लोगों के दरमियान माल को तकसीम करने में कमी बेशी कर सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौ मुसलमान को जो नए नए मुसलमान हुए थे कुछ माल ज्यादा दिया, उसके मुकाबले में जो पुख्ता मुसलमान थे उन लोगों को कम दिया। उसने इतराज़ किया, कहा कि मोहम्मद, इस तकसीम के अंदर अदल के पैमाने को मलहूस नहीं रखा गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीद गुस्सा हुए, कहा कि अगर हुए जमीन के पर मैं इंसाफ नहीं करूँगा तो कौन इंसाफ करेगा। सहाबा में से एक ने कहा कि अल्लाह के रसूल, इसकी गर्दन उड़ा दी जाए। आपने कहा कि नहीं, लोग कहेंगे कि मोहम्मद अपने साथियों को मार रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत नहीं दी। जब वो पलट कर जाने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इस शख्स की नस्ल से ऐसे लोग पैदा होंगे जो कुरान मजे ले लेकर पढ़ेंगे, लेकिन कुरान उनकी हलक के नीचे नहीं उतरेगा, यानी उनके किरदार उनके दिल में नहीं जगह बना पाएगा, सिर्फ जबान के पर होगा। जबान ही कुरान मजीद का दावा होगा, कुरान फहमी का अंदाज होगा, लेकिन हकीकत में किरदार के अंदर कुरान मजीद नजर नहीं आएगा। तो ये खतरनाक किस्मों की फिक्र है जो आज हमारी जमात के अंदर भी सरायत कर रही है। उनके अफकार व ख्यालात, ये इख्वानियत तहरीकियत जो बातें की जाती है आसान नहीं है, ये हमारे अकीदे के पर, हमारे मनहज के पर अटैक करती है। और इसकी बुनियाद के पर आज हम जो देख रहे हैं, ये दाइश की बात कहिए, अलकायदा की बात कहिए, ये सब उसी फिक्रों के हमनवा है जिसकी इस्लाम हमें इजाजत नहीं देता।
बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला पैगाम दिया, या अय्युहन नास अफशु सलाम, लोगों सलाम को आम करो। और ये सलामती जितना वसी माना में लिया जा सके उतना ज्यादा वसी है, चाहे वो हमारे घरेलू मामलात, जमाती मामलात, आलमी सतह के पर मुसलमानों के मामलात, हर जगह के पर एक मुसलमान का किरदार, उसकी जबान सिर्फ सलामती वाली होती है। उसे अपने किरदार, अपनी जबान के जरिए लोगों को सलामती अता करना है, अमन अता करना है। और ये अरब के लिए बहुत ज्यादा अहमियत रखता था, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सबसे ज्यादा अहमियत दी। इसलिए कि ये वो मुआशरा था जहां बच्चियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता। तलाक का मामला ये था कि एक आदमी अपनी बीवी को 100-100 तलाक दिया करता था, एक तलाक देने के बाद छोड़ देता, उसके बाद फिर रुजू करता, 100-100 तलाक दिए जाते। इस तरह औरतों के पर जुल्म हो रहा था, हर ताकतवर कमजोर के पर जुल्म कर रहा था। कोई व्यापारी चाहता किसी के माल को छीन लेता, या अगर उसका माल लिया उसको पैसा नहीं देता, ताकत के बलबूते के पर सारी चीजें चल रही थी। तो ऐसे में सलामती सबसे ज्यादा अहमियत रखती है। आज हम हिंदुस्तान के अंदर जो बार बार मुतालबा कर रहे हैं दस्तूर के बचाने का, क्यों कर रहे? हमें लग रहा है कि अगर दस्तूर को महफूज नहीं रखा गया तो इंसान की जान, माल, इज्जत और नामूस, उसका दीन, उसका धर्म महफूज नहीं रहेगा। तो ये उस वक्त का सबसे अहम मुद्दा था, सलामती। इसलिए कि कोई सुकून के साथ नहीं था, रास्ते सही तौर पर महफूज नहीं थे, काफिला छोटा है, हिफाजत करने वाले कम है, पूरे काफिले को लूट लिया जाता, पूरी जिंदगी का सरमाया पल भर के अंदर जाय हो जाता, किसी और की मिल्कियत में चला जाता। जान, माल, इज्जत और नामूस, इन सारी चीजों की कोई कदर नहीं, ना रिश्तों की वो अहमियत थी। इस्लाम ने सबसे पहले हुक्म दिया सलामती को आम किया जाए। उसके बाद वह अतईमुत्तआम, ये भी दरअसल हुकूकुल इबाद में से ही है, खाना खिलाना। इस्लामी अहकाम देखिए, जहां जहां पर भी अहमियत दी गई माल के खर्च करने में, दौलत के रुख को गुरबा मसाकिन जरूरतमंदों की तरफ फेर दिया गया। अगर आप कसम का कफारा अदा करना चाहते हैं, पहले नंबर के पर गुलाम का आजाद करना, अगर उसकी ताकत नहीं है तो उसके बाद हुक्म दिया जाता है कि आप 10 मिस्कीनों को खाना खिलाए या 10 मिस्कीनों को कपड़े पहनाए। हर जगह के पर दौलत के रुख को गुरबा मसाकिन जरूरतमंदों की तरफ फेर दिया गया है। रमजानुल मुबारक में जो कफारे हैं, हज के मौके के पर दम है, ये सारे रुख अगर आप देखेंगे गुरबा मसाकिन की तरफ फेर दिए गए हैं। आम मौके के पर भी इंसानियत नवाजी को इस्लाम के अंदर अहमियत दी गई, जिसे खिदमत खल्क से ताबीर किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह पैगाम था, अतईमुत्तआम, खाना खिलाओ, यानी जो भूखे हैं, सबसे पहले इंसान की जो जरूरत थी उसे अमन की जरूरत थी, तो अल्लाह के रसूल ने सलामती का हुक्म दिया। उसके बाद उसे अपने जिस्म के लिए गिजा की जरूरत थी, खाना खिलाने का हुक्म दिया। उसके बाद अपने खानदान को समेटने की जरूरत थी तो हुक्म दिया वसीलुल अरहाम, के रिश्तेदारियों को जोड़ा जाए। और उसके बाद जरूरत थी कि अल्लाह से अपने राबते को मजबूत किया जाए और दुनिया के साथ अपनी आखरत की फिक्र की जाए, तो हुक्म दिया वसल्लु वन्ना सुनियाम, उस वक्त नमाज अदा करो जब लोग सोए हुए हो। और नतीजा ये होगा कि अल्लाह की जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओगे। अभी हम देख रहे हैं कि शादी ब्याह, रिश्तेदारियां जब नई नई कायम होती है उसका भी मौसम है। इस्लाम में रिश्तेदारी बहुत वसी माना रखती है। हम तो कितनी दूर तक अपनी रिश्तेदारियों को पहचानते हैं, कितनी दूर तक? ये हमारे चाचा का लड़का है, फूफी का लड़का है, मामा का है, या उसके आगे दादा, दादी, नाना, नानी, परदादा। इस्लाम में रिश्तेदारी को इसी जगह के पर नहीं रोक दिया गया है, या इसी जगह के पर रिश्तेदारी मुनहसिर नहीं है। इस्लाम में रिश्तेदारी का तस्वुर बहुत वसी है। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अबू ज़र गफारी रजी अल्लाह तआला ने सिर रिवायत को नकल किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इन्नकुम सतफ्तहूना अर्दा युसम्मा फीहा अल-क़िरात, अन करीब तुम एक ऐसी सरजमीन को फतेह करने वाले हो जहां पर करेंसी किरात की शक्ल में इस्तेमाल होती है। फस्तौसू बिआलिया खैरा फइन्ना लहुम ज़िम्मतन व सहरा, वहां के रहने वालों के साथ मैं तुम्हें वसीयत कर रहा हूं, भलाई से पेश आना, अच्छाई के साथ पेश आना, इसलिए कि उन लोगों के साथ तुम्हारी दोहरी रिश्तेदारी है। एक रिश्तेदारी जो तुम्हारे दादा और दादी के जरिए चली आ रही है,
और एक रिश्तेदारी वो है जो ससुराली है, सहर ससुराली रिश्तेदारी को कहा जाता है। ये दो रिश्तेदारियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की। पहली रिश्तेदारी जो दादा दादी से चली आ रही है, ये रिश्तेदारी दरअसल हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से है। हजरत हाजरा हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बीवी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी नस्ल से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के दरमियान तकरीबन 3000 साल का फासला है। इतना ज्यादा लंबा वक्त बीता हुआ था, उसके बाद भी आप कह रहे हैं कि वहां के रहने वालों के साथ तुम्हें एहसान करना होगा, भलाई करनी होगी, इसलिए कि तुम्हारी ददिहाली रिश्तेदारी है, बहुत करीबी रिश्ता है। वहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की माँ हजरत हाजरा उसी जगह की रहने वाली, मिस्र की रहने वाली थी। और दूसरी रिश्तेदारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बांदी, जिनके बतन से हजरत इब्राहिम रजी अल्लाह तआला ने पैदा हुए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे जो 18 महीने की उम्र में इंतकाल कर गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बांदी मिस्र से ताल्लुक रखती थी, किबती थी, मारिया किबतिया कहा जाता है। इतनी दूर की रिश्तेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी अहमियत जताई। चुनांच फातह मिस्र हजरत अम्र बिन आस रजी अल्लाह तआला ने जिनकी क्यादत में मिस्र फतेह हुआ, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी हदीस को मिस्र के फतेह होने के बाद बयान करते हैं कि हमें हमारे नबी ने तुम्हारे साथ एहसान करने, भलाई करने का हुक्म दिया है। तो वहां के ईसाई पादरी ये बोल उठे कि इतनी दूर की रिश्तेदारी का पास लिहाज करने वाला सिवाय एक नबी के कोई और नहीं हो सकता। एक हदीस के पर अमल का नतीजा क्या निकला, वो लोग जो जंग करके मुसलमान नहीं हुए, वो हदीस के सुनने के बाद रिश्तेदारी का पास लिहाज करने की बुनियाद पर मुसलमान हो गए। ये फायदा होता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस आपके फरमुदात का। रिश्तेदारी जिस तरह अल्लाह ने तमाम मखलूकात को पैदा किया, अल्लाह ने रिश्तेदारी को भी पैदा किया है। और ये पैदा होने के बाद अल्लाह के रूबरू खड़ी हुई और कहने लगी, हाजा मकामुल आइदी बिका मिनल कतिया, अल्लाह इस जगह के पर रिश्तों को तोड़ने वाला खड़ा होने से पनाह तलब करेगा, यानी रिश्तों को काटने वाला अल्लाह के सामने खड़ा होने से हिचकिचाएगा, उसे जुरत नहीं है कि अल्लाह के सामने खड़ा हो सके। असल रिश्तेदारी यही है, जो काटे आप उसे जोड़ने की कोशिश कीजिए। यह नहीं है कि आपके साथ कोई मुस्कुराते हुए मुलाकात करे, आप भी हंसते हुए मुलाकात करे, वो आपको कुछ तोहफे तहायफ दे, दावतों में बुलाए, आप भी वही काम करें, यह तो बराबर सराबर का मामला है। हकीकी रिश्तेदारी यह है, जो काटे आप उसे जोड़ने की कोशिश कीजिए, यह हकीकी रिश्तेदारी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी चीज को बुखारी की दूसरी रिवायत के अंदर बयान किया कि हकीकत में रिश्तेदारी यह है कि जो आपको काटने की कोशिश करे आप उसे जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, यह हकीकी रिश्तेदारी है। तो रिश्तेदारी को अल्लाह ने मखलूक की शक्ल में पैदा किया। जिंदगी भी अल्लाह की मखलूक है, मौत भी अल्लाह की मखलूक है, रिश्तेदारी भी अल्लाह की मखलूक है। और ये अल्लाह के सामने खड़ी होकर बोलती है, हाजा मकामुल आइदी बिका मिनल कतिया, अल्लाह जो मुझे काटेगा वो यहां खड़ा होने से पनाह तलब करेगा, वो यहां खड़ा नहीं हो सकता। अल्लाह ने कहा, अमा तरदईन, क्या तू इस बात के पर राजी नहीं है, अन असिला मौ वसला की, जो तुझे जोड़े उसे मैं जोड़ दू, वह अकता मन कता की, और जो तुझे काटे उसे मैं भी काट दू। उसने कहा कि बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। तो अल्लाह से कुर्बत का, अल्लाह से नजदीकी का, अल्लाह से जुड़ने का रास्ता यह है कि बंदों से जुड़ा जाए, रिश्तों को जोड़ने की कोशिश की जाए। और उसका तरीका यह है कि रिश्तों के दरमियान जो मोहब्बतें होती हैं उसको बाकी रखा जाए, रंजिशों को जगह ना दी जाए, वक्त की जरूरत पड़े वक्त दिया जाए रिश्तेदारों के लिए। अगर उन्हें किसी जगह ताउन की मदद की जरूरत पेश आए, आप वहां खड़े हो जाए ताउन कीजिए। जहां पैसे की जरूरत हो पैसे के जरिए मदद कीजिएगा, जहां जिस तरह का सपोर्ट उन्हें दरकार है आप वो काम कीजिए। इस्लाम में रिश्तेदारी एक बहुत वसी माना रखती है, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये काम आसान भी नहीं होता है। रिश्तेदारों के दरमियान अलग अलग किस्मों के मिजाज रखने वाले, फिक्र रखने वाले, हर किसी की सोच में फर्क होता है, तो हर किसी के साथ अच्छे ताल्लुक रखना यह भी एक बहुत मुश्किल मरहला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मन अहब अन युबसत लहु फी रिज़्क़िही व युनसा लहु फी असरी फलयसिल रहीमा, जो चाहता है
کہ اس کی عمر میں برکت ڈال دی جائے، اضافہ کر دیا جائے، اس کے رزقوں میں برکت ڈال دی جائے، اسے چاہیے کہ رشتوں کو جوڑے۔ ایک آسان سا راستہ، زندگی کی دو بڑی خواہشات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی چیز سے منسلک کر دیے، جوڑ دیے۔ آپ رشتہ داری کو نبھائیے، اس کے نتیجے میں اللہ کی طرف سے مال میں برکت ہوگی، تجارت کے اندر برکت ہوگی۔ ہر کوئی خواہش رکھتا ہے کہ اس کی تجارت میں، اس کے کاروبار میں برکت ہو، تو آپ ایک آسان سا راستہ ہے، اس کو اختیار کیجئے۔ دنیا اور آخرت دونوں یہاں پر ہے، تو اسلام میں اس چیز کو بہت اہمیت دی گئی، وصل الارحام۔ اس کے بعد چوتھی چیز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، وصلوا والناس نیام، اس وقت نماز ادا کرو جب لوگ سوئے ہوئے ہوں، یعنی تہجد کی نماز۔ اس میں فرض نمازوں کا تذکرہ نہیں، لازمی بات ہے کہ جو بندہ پنج وقتہ نمازی ہوگا وہی تہجد ادا کرے گا، اس لیے کہ فرض کے بعد نفلوں کا مقام آتا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ نفل ادا کیجئے باقی پانچ وقتوں کی نمازیں چھوڑ دیجئے، یا چار وقتوں کی، تین وقتوں کی نمازیں چھوڑ دیجئے۔ پہلے فرض ہے، اس کے بعد نفل ہے۔ فتہجد بھی نافلۃ لک۔ اب یہاں جو چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے وہ اہمیت رکھتی ہے، لوگ سوئے ہوئے ہوں، یعنی تمہارے اس عمل کو، تمہاری اس نیکی کو دیکھنے والا سوائے اللہ کے کوئی نہ ہو۔ یہی وجہ ہے کہ فرض نماز کے علاوہ بقیہ نمازوں کو گھر میں ادا کرنا افضل قرار دیا گیا ہے، اس لیے کہ وہاں پر دیکھنے والا کوئی نہیں ہوتا اور ریاکاری نمود کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا، جبکہ یہ چیز مسجد کے اندر موجود ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے، جیسا کہ طبرانی وغیرہ کے روایت، مجھے دجال سے زیادہ تم لوگوں کے پر خوف ہے ایسے عمل کا جو کہ تمہاری عبادتوں کے اندر چھپا ہوا ہے، اور وہ ہے شرک خفی، چھپا ہوا شرک جو ظاہر نہیں ہوتا۔ یہ نہیں کہ آپ کسی قبروں کے پر جا کر دعا مانگ رہے ہیں، اولاد مانگ رہے ہیں، مشکل کشائی اور حاجت روائی کے لیے امیدیں لگائے ہوئے ہیں، نہیں، یا کسی بت کے سامنے جا کر آپ سجدہ کر رہے ہیں، نہیں، یہ ہماری عبادتوں کے اندر چھپا ہوا شرک ہے۔ کیسے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وہ یہ کہ بندہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے، اسے لگتا ہے کہ لوگ مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے، وہ اپنی نماز کو خوب سنوارتا ہے، بہتر سے بہتر ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے، یعنی اب اس کی نماز کی توجہ اللہ کے بجائے بندے کی طرف ہو جاتی ہے، اور اس بنیاد کے پر پوری نماز کا ثواب ضائع ہو جاتا ہے۔ یہ شرک خفی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم مسجد میں ادا کر رہے، جب ہم لوگوں کی نگاہوں سے بچ کر رات کی تنہائی میں جب سوائے اللہ کے کوئی دیکھنے والا نہ ہو عبادت کرے، تو یہ شائبہ نہیں ہوتا۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاص کی بنیاد کے پر اس عمل کو اتنی اہمیت دی اور اسے افضل عمل قرار دیا گیا فرض نماز کے بعد۔ فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی نماز ہوتی ہے، اس لیے کہ اس وقت ادا کی جاتی ہے جب انسان گہری نیند میں ہوتا ہے یا انسان کے پر سستی طاری ہوتی ہے، ایسے میں اپنے آپ کو بستر سے علیحدہ کر کے اللہ کے سامنے کھڑا کرنا، سر بسجود ہونا، یقیناً اللہ کی محبت اور عبادت کے شوق کی دلیل ہوتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چار چیزیں، سلام کو عام کیا جائے، اپنی زبان سے، کردار سے لوگوں کو کھانا کھلایا جائے، خدمت خلق، لوگوں کی جسمانی ضرورت کو پورا کیا جائے، اور اس کے بعد رشتہ داری، اپنے سماج اور اپنے معاشرے اور اپنے خاندان کو جوڑنے کی کوشش کی جائے، اور ایسے وقت نماز ادا کی جائے جب لوگ سوئے ہوئے ہوں۔ نتیجہ کیا نکلے گا؟ جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ گے۔ بہت سارے ہوں گے جو سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ جنت میں داخلے کی تو اولین شرط اللہ کی توحید ہے، آدمی کا شرک سے پاک ہونا ہے، اس کے بعد سارے مراحل آتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ہوں گے جن کے اندر ایمان بھی ہوگا، توحید ہوگی، شرک سے کسی جگہ کے پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، لیکن معاملات کے اندر خرابی کی بنیاد کے پر نتیجہ یہ ہوگا کہ جہنم میں داخل کیا جائے گا، اور اس کے بعد انہیں عذاب دے کر، سزا دے کر اللہ اگر چاہے تو اس کے بعد جہنم سے نکالا جائے گا۔ تو یہ سلامتی نہیں ہے۔ جنت میں سلامتی کے ساتھ، یعنی جہنم سے بچتے ہوئے، اسی کو اللہ نے سورہ آل عمران کے اندر بیان کیا، فمن زحزح عن النار، اسے جہنم سے بچا لیا گیا، اس لیے کہ جہنم کے اوپر جو پل صراط ہوگا اسے پار کیے بغیر کوئی جنت میں جانے والا نہیں۔ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُوهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، ہر کسی کو اس پل کو پار کرنا ہے، یہ تیرے رب کا لازمی فیصلہ ہے۔
सवाल ही नहीं होता है कि पुल सिरात के बगैर कोई शख्स जन्नत में दाखिल हो जाए। तो ये सलामती है कि अपने आप को उसके पर से बस सलामत गुजारा जाए। फमन सुहजियानार वो दखिल जन्ना फ़कत फाज, तो जो जहन्नम से बचा लिया गया उसके बाद जन्नत में दाखिल किया गया, यकीनी तौर के पर वो कामयाब हो गया। अरबी जबान में फौज ऐसी कामयाबी को कहा जाता है जहां पर कहीं पर नाकामी का, नुकसान का, खतरात का सामना ना करना पड़े। और अगर किसी को जहन्नम रसीद होना पड़ गया, इसका मतलब यह है कि वो खतरात में गिर गया, मुश्किलात में, अजाब में पड़ गया। कुरान कहता है कि हकीकी कामयाबी, फौज अजीम यह है अपने आप को जहन्नम से बचाया जाए। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने कहते हैं कि अल्लाह क़यामत के दिन मेरी तमाम नेकियों को कबूल कर ले और उसकी बुनियाद के पर मुझे सिर्फ जहन्नम से निजात दे दे, ये मेरी कामयाबी के लिए काफ़ी है। उन्हें पता था कि जहन्नम से बचना ये जन्नत में दाखिले के लिए लाजिम है, बगैर जहन्नम से बचे कोई शख्स जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता, तो जहन्नम से बचने की फिक्र किया करते थे। यहाँ आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस और मैं बयान करके मेरी बात को मुकम्मल करूँ। एक बहुत अहम चीज़ के आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खात्मे के वक्त कहा कि इंसान जब उसकी ज़िंदगी के खात्मे का वक्त यानी मौत करीब आ जाए, वह हुआ युहसिनुद्दन्ना बिरब्बिही, उसे अपने रब के साथ अच्छा गुमान रखना चाहिए, बदगुमानी नहीं। इन्नमल आमालु बिल ख़वातीम, असल मामला आमाल के खात्मे पर है, यानी जिस अमल के पर इंसान का खात्मा होगा वही उसके नामे आमाल के अंदर कामयाबी या नाकामी के लिए दर्ज किया जाएगा। तो ये अहम है, जिंदगी जब बाकी है, उम्मीद बाकी है, तो हुक्म दिया गया खौफ अपने पर तारी रखना चाहिए, डर, इसलिए कि डर की बुनियाद के पर इंसान इस्तिग़फ़ार करता है, अमल करता है। ये उस वक्त के लिए जब इंसान की जिंदगी में उम्मीदें बाकी हैं, उसे लगता है कि मैं जी सकता हूँ, जिंदगी के कुछ और अय्याम गुजार सकता हूँ, लेकिन जहाँ खात्मा नजर आने लगे तो वहाँ पर अल्लाह से अच्छा गुमान करना चाहिए। हमारा खात्मा अल्लाह के साथ अच्छे गुमान के साथ होना चाहिए, इसलिए कि अब वहाँ पर अमल नहीं बाकी रह जाता है, उतनी गुंजाइश नहीं रह जाती, इसलिए वहाँ पर हुस्ने ज़न का हुक्म दिया गया है, अल्लाह से अच्छा गुमान रखने का हुक्म दिया गया है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है और दिगार हमें इन तमाम अहकाम जो कि इस्लाम का सरमाया और इस्लाम का खुलासा है, सलामती को आम करना, खाना खिलाना और रिश्तेदारियों को जोड़ना, उस वक्त नमाज अदा करना जब लोग सोए हुए हों, इन तमाम आमाल को सही तौर के पर बजा लाने की तौफीक दे और हमें तेरी जन्नत में सलामती के साथ दाखिल फरमा। आमीन। بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رحيم।